आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे फोड़ने के बाद ब्लू कलर निकलेगा या पर्पल कलर? जिनको लगता है इसके अंदर ब्लू कलर निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में भी लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर पर्पल कलर निकलेगा वह लोग सब्सक्राइब करके कमेंट में पी लिखे। चलो फोड़ कर देखते हैं, लेकिन ये देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। दोस्तों, ये तो पर्पल कलर निकला। जिसका जवाब सही था वह लोग कमेंट कीजिए।